अच्छा छुड़ाने की कोशिश कर रहे थे। और उसी वक्त तुमने उन सारे वेनम टेरेंटुलास को मार डाला है ना? मेरे हिसाब से ऐसा ही हुआ होगा। बेचारे। चलो अब जो भी है उनका टेस्ट तो एंजॉय करो। हाँ बिल्कुल। स्पिनिंग व्हीलिन। चलो अच्छा हुआ उन्होंने हमें यहाँ यार्ड में रहने दिया। मैं नहा रहा हूं तो हाथों से क्रैब की स्मेल भी चली गई। नहाने में मजा आ रहा है ना? फेल और डोरा-चान को भी यहाँ होना चाहिए था। और नहीं खा सकता। मेरा तो वेनम टेरेंटुला से मन भर गया है। क्रैब्स खाने के बाद भी ऐसा ही लगता है। आज का दिन बहुत थका देने वाला था। कल हम गिल्ड जाएंगे और वेनम टेरेंटुला के शेल्स रोडोल्फो को देके आएंगे।